अब तक इस पुल से 600 से ज्यादा कुत्ते को कूदकर सुसाइड करते हुए देखा गया है। आखिर क्या है इस पुल पर? स्कॉटलैंड में मौजूद ओवरटाउन ब्रिज से 1950 के बाद सैकड़ों कुत्तों ने 50 फीट के इस पुल से छलांग लगा चुके हैं और 1994 में तो एक इंसान ने अपने बच्चे को ही इस पुल से फेंक दिया था, जिससे वहाँ लोग हैरान और डरे हुए हैं। कुछ का मानना है कि इस पुल की सफेद भुतिया महिला इसके लिए जिम्मेदार है। वहीं साइंटिस्ट का मानना है कि कुत्ते पुल की बनावट से भटक जाते हैं और नीचे जंगली जानवरों की गंध से आकर्षित हो जाते हैं। लेकिन कारण चाहे जो भी हो, यह भयानक रहस्य अभी भी अनसुलझा है।